Guys, in this particular session, we will focus on the last unit, and have an understanding about what is the web hosting basics, or what are the types of the web hosting packages, and how we register domains, how define name servers, okay, how we are using control panels, how to create emails in cPanel, using how we use FTP clients. Okay, how to maintain a website. So let's start some basic information to the contemporary available in the contemporary world. Let's move for it. First and foremost point is how to get an email account from any control panel. So I just take an example of the host getter.com. Okay, so let's move for this. How this email account is helping and to do get this like this. How we are getting email account from from a cPanel. So first of all, we need to have that control panel with us. Matlab, we need to have a domain. Domain from we need to have a domain information at the service provider. Then those service provider give us to a cPanel, you know, control panel log. In the control panel log, we have an email section. Okay, in the email section, we need to connect with the email account, you know? And then in the third step, in the email account field, we need to type our name, select a domain name, and drop down menu below what type of domain name we want. Okay, then we need to create a password field and type the password field twice. Then we make a selection of the mailbox code, and finally we create an account. Okay, this is a simple process how email account is created behind our control panel under the administration of the person using that domain name system. Okay, now let's move for the FTP. What is FTP is all about? What is FTP? First of all, understand what is FTP. To transfer files via file transfer protocol, we need to stabilize the FTP connection. We need to stabilize the FTP connection. To make an FTP connection, we can have a standard web browser like Internet Explorer, Mozilla, Firefox, etc. Or an FTP client to transfer a file with FTP. We need to have a FTP account for the web space you are going to transfer the files to. When using a web browser for FTP connection, FTP uploads are sometimes very slow and downloads are not protected. Not recommended for uploading or downloading RAS files. Let's move. FTP client software. Is the software designed to transfer files back and forth within the computer and server over the internet. It needs to be installed on your computer and can only be used with a long
but it only can be used with a live connection to the internet. Okay. Now, very important part is FTP client is a software design. This is a software designed to transfer files back and forth. Back and forth मतलब भेजा क्या वापस लाएगा. कंप्यूटर और सर्वर के बीच में आपस में फाइल को सेंडिंग और रिसीविंग करने का जो प्रोसेस है वो है एफटीपी क्लाइंट का प्रोसेस. अब इसमें क्या होता है, वी नीड टू इंस्टॉल एफटीपी मॉड्यूल विद इन आवर सिस्टम फ्रॉम विच वी कैन परफॉर्म दिस विद द एफटीपी क्लाइंट. वी हैव वेरियस एफटीपी क्लाइंट्स लाइक फाइल जिला साइबर डायरेक्टर for uploading and downloading the file easy. I mean, if FTP client softwares are the very some extra features nowadays. See, FTP client interface usually divides the panel from the left shows the file and the folders on the computer, and the right shows the remote server. Okay, now let's move. FTP file transfer. File transfer are made by the simple dragging and dropping files from one pane to another. Additional feature of the FTP client includes multiple file transfer at a time, auto resuming of the transfer, file queuing and more. So we need to understand what this really the FTP is all about. What is the FTP services? Let's move. Why we need this FTP? Why we need this FTP client? See, sometime within our dimension of the control panel, we need to upload the file. We need to change a file at the server side. So the file is not on our local system. Okay. So really, to upgrade that file or change that file, we need some software from which we are able to access those files at the server. तो वहां पे हमको एफटीपी क्लाइंट बहुत मदद करता है. एफटीपी का जो फुल फॉर्म है वो है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, और एफटीपी क्लाइंट के मेथड से हम अपलोड कर सकते हैं फाइल को, डाउनलोड कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं. ठीक है, अब इसका टेक्निकल इंफॉर्मेशन एक बार हम पढ़ रहे हैं, फिर उसको आप आराम से समझिए. एफटीपी इज अ कॉमनली यूज्ड प्रोटोकॉल फॉर एक्सचेंजिंग फाइल्स ओवर एनी नेटवर्क दैट सपोर्ट्स द TCP/IP प्रोटोकॉल सच एज इंटरनेट और इंटरनेट. There are two computers involved in FTP transfer, a server and a client. The FTP server running FTP software, so server software listens on the network for connection requests from other computers. The client computer. फिर क्या आता है, running FTP client software initiate a connection to the server. Once a connect, मतलब client को connection establish करने के लिए क्या मदद किया, FTP client software. जब कनेक्शन हो जाता है, once connected, client can do number of file manipulation operations such as uploading files to the server, downloading files from the server, rename or delete the files on the server, so on. So virtually every computer platform supports the FTP protocol. This allows any computer connect to a TCP/IP based network to manipulate files on other computer on that network regardless of which operating system are involved. If the computer permits FTP access, there are many existing FTP client and server programs. Many of these are free. अब आपको समझ में आ रहा होगा कि हमने ठीक है, हमने डेटा सर्वर पे डाल दिया, उस डेटा में अगर कोई चेंजेस करना है या उस डेटा को अपग्रेड करना है तो उसके लिए हमको क्या यूज करना है, उसके लिए हमको यूज करना है FTP. अब आप देखिए, इफ यू वॉन्ट टू नो हाउ टू यूज एन FTP client, प्लीज यूज अवर स्टेप बाय स्टेप. समटाइम एनी टाइम when some people give you some FTP client software, they give you step by step information as well how to use that. Okay, let's move for this. So for any FTP account, we have our server, then remote directory, and to really access those directory we have username and password. For the FTP login details, we have a login to an account manager, we have a domain name service, we have a service details. Okay. So I think you have understand what really FTP is all about.
FTP is something which is helping us to manage our files at the remote, remote place, and that remote place is server for us. Okay. Now, the next topic is, how to maintain our website. There are 7 easy steps which is available. Let's move. So, सबसे पहले है कि we need to choose right builder, website builder. Sometimes everybody is not a programmer, so usually people build websites with website builder. तो अच्छा website builder से जैसे WordPress है, आप उससे करोगे ना तो उससे content management और बहुत सारे features integrated मिल जाते हैं. हमको अपने वेबसाइट को अपडेट करना होता है रेगुलरली, ठीक है. हमको हमेशा अपने वेबसाइट को एक मेकओवर देते रहना चाहिए, जैसे लोग हमेशा अट्रैक्ट रहे, जैसे फेसबुक हमेशा करता रहता है. हमेशा अपने कंटेंट को रिव्यू करते रहना चाहिए, भाई हमारा कंटेंट क्या है. हमको अपने वेबसाइट को ऑप्टिमाइज करना होता है फॉर सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, मतलब लोग हमारे अगर क्लिक करें तो जल्दी से पा जाए. हमको अपने वेबसाइट में कम्युनिटी बनानी होती है जिससे लोग हमारे तो कनेक्ट हो पाए. हम अपने सोशल मीडिया से अपने वेबसाइट को आगे ना प्रोग्रेस कर सकते हैं कि लोग हमारे वेबसाइट को जाने समझें, उसके अगर कोई जरूरत हो तो हमारे वेबसाइट पे आए, तभी तो हमें ऐड मिलेगा. जब हमको ऐड मिलेगा तो फिर हमें पैसे मिलेंगे उस वेबसाइट को जिंदा रखने के लिए. अब समझना ये है कि वेबसाइट की मेंटेनेंस क्या होती है. व्हाट इज वेबसाइट मेंटेनेंस. वेबसाइट की मेंटेनेंस होती क्या है. तो कोई भी इंसान अगर कोई वेबसाइट बनाता है, सर्टेन रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ उसको उस वेबसाइट को देखना होता है. ओनिंग अ वेबसाइट कम्स विद अ सर्टेन रिस्पॉन्सिबिलिटी. व्हाट इज दैट. यू कैन नॉट जस्ट बिल्ड इट एंड फॉरगेट इट. But a regular website maintenance is must and want your site to be successful. So, ये जो regular website है, regular maintenance can have keep your site secure. सबसे important part. कोई भी hack नहीं करके, कोई भी information उसमें hack नहीं कर पाए. Prevent you from losing everything by keeping a regular backup schedule. Prevent disgruntled users. Sometimes, you know. आप ऐसे यूजर्स को भी प्रिवेंट कर सकते हैं जिसको आप नहीं चाहते. कीप रेगुलर विजिटर्स हैप्पी फॉर गिविंग देम फ्रेश एंड अपडेटेड इंफॉर्मेशन एंड एक्साइटिंग न्यूज़. देयर आर ऑल काइंड्स ऑफ थिंग्स दैट नीड टू बी डन व्हेन मेंटेनिंग अ वेबसाइट. ओके, तो क्या क्या वो काम होते हैं जब हमको वेबसाइट मेंटेन करने में करने चाहिए. सबसे पहले बात, अपने वेबसाइट को सिक्योर रखिए, मॉनिटर करिए कि वो मालवेयर, वायरसेस, हैकर्स और एरर्स से आपको बचा. हमेशा अपने वेबसाइट का एक रेगुलर बैकअप प्लान रखिए. खुदा ना खास्ता कहीं सर्वर क्रैश हो जाए तो वो डेटा आपसे एकदम खत्म ना हो जाए. आप अपने सॉफ्टवेयर को हमेशा अपडेट रखिए, कीप अपडेटेड सॉफ्टवेयर. जैसे आज जैसे आप वर्डप्रेस हैं तो हमेशा वर्डप्रेस का मैनेज कर रहे हैं वेबसाइट को, तो कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम आपका वर्डप्रेस है तो उसी से आप मैनेज करो. नाउ आप हमेशा अपने कंटेंट को अपडेट करते रहिए. ओके, अपडेटेड कंटेंट्स का सबसे बड़ा आप देखिए कि क्या क्या ब्रोकन लिंक है. कंटेंट अपलोड करने से वेबसाइट के स्पीड पे कोई फर्क तो नहीं हो रहा है. अपने वेबसाइट के स्टेटस को देखते रहिए कि भाई कि कहीं कितने लोग आ रहे हैं, कितने लोग जा रहे हैं. ये कुछ पैरामीटर्स होते हैं जिसके एवज में हम अपने वेबसाइट को मेंटेन कर सकते हैं. तो डिटेल में देखते हैं, अगर उसको लिखने की लैंग्वेज में तो वो क्या है. लिखने की लैंग्वेज में ये है कि वेबसाइट मेंटेनेंस इज अ एक्ट ऑफ रेगुलर चेकिंग योर वेबसाइट फॉर इश्यूज एंड मिस्टेक्स एंड कीपिंग इट अपडेटेड एंड रिलेवेंट. आपको ये समझना होगा कि कोई भी वेबसाइट जो है उसकी जो चेकिंग है उस वेबसाइट के चेकिंग करने के लिए वेबसाइट कैसे काम कर रहा है, उसे कैसे अपडेट कर रहा है रिलेवेंट, वो चीज को मैनेज करने के लिए अपने को हमको वेबसाइट को देखना होता है कि वेबसाइट हेल्दी रहे, इनकरेज्ड रहे.
ट्रैफिक उसमें आता रहे, अपने हमेशा सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन से वेबसाइट की रैंकिंग बढ़ाते रहिए, ओके, इन चीज के लिए काम करना होता है। तो इस वेबसाइट को अट्रैक्टिव कैसे रखेंगे? हमेशा अट्रैक्शन होगा मेंटेनेंस से, ठीक है, रेगुलर मॉनिटरिंग से। तो अपने को समझना होता है कि भाई क्या क्या रेगुलर मॉनिटरिंग करें। एक काम तो होता है जो वीकली किया, वीकली वाले, वीकली चेकअप्स क्या क्या होते हैं? वीकली चेकअप्स होते हैं कि भाई आप देखिए कोई वेबसाइट के पेज के लोडिंग में कोई एरर तो नहीं आ रहा है, कोई आप हमेशा बैकअप बनाए रखिए, अपडेट रखिए वेबसाइट के सॉफ्टवेयर प्लगइन्स का, ठीक है, देखिए वेबसाइट प्रॉपरली रन कर रहा है, स्पैम कंटेंट को हटा दीजिए, आप अपने पेजेस को देखिए कोई ब्रोकन लिंक्स ना हो, ठीक है, 404 एरर्स आते हैं वेबसाइट में उसको चेक करते रहिए, वीकली और ब्लॉग पोस्ट करते रहिए, अपने कम्युनिटी को एंगेज रखिए कि भाई क्या क्या चल रहा है, क्या क्या नहीं चल रहा है, उसको इनकरेज करते रहिए। अब है कि वीकली काम कर लिया, मंथली काम क्या होता है? अपनी स्पीड देखिए वेबसाइट का, रिव्यू करिए सिक्योरिटी स्कैन्स का, अपनी वेबसाइट के मंथली स्टैटिस्टिक्स देखिए, ब्लॉग देखिए कि क्या कोई नया आर्टिकल आपको अपडेट करने के लिए यूजर्स मांग रहे हैं। क्वार्टरली क्या चेक करना होता है? क्या हम अपनी वेबसाइट की डिजाइन और स्ट्रक्चर को इम्प्रूव कर सकते हैं? क्या हम चेक कर सकते हैं ग्राफिक्स और इमेजेस को? क्या हम कुछ और भी अपडेट कर सकते हैं? ठीक है, तो टेस्ट एंड ट्विक पर्पस यूजर से पूछे कि आपको और क्या चाहिए हमारे इस वेबसाइट, ठीक है, और रिव्यू करिए कि अपनी एडवर्टाइजमेंट और मार्केटिंग कैंपेन्स को कैसे और कर सकता है, रिस्टोर करिए प्रीवियस वर्जन ऑफ वेबसाइट को बैकअप करते हैं। ईयरली क्या करना होता है? रेफरेंस, करंट ईयर का रेफरेंस, रेफरेंस को करंट ईयर करिए, मतलब 2020 हो 2020 वेबसाइट पुराना ही कंटेंट को रेफरेंस न करता रहे, नया कंटेंट डालिए ईयर के हिसाब से, हर पेज की एक्यूरेसी को, ग्रामर को, टाइपोज को रिलेवेंट रखिए, एक्टिव ईमेल एड्रेसेस को रखिए, चीज़ों को इंश्योर करिए वेबसाइट की डोमेन रिन्यूड रहे, कंसिडर करिए वेबसाइट की डिजाइन को, अपडेट करिए, ओके, अपने आर्टिकल्स को देखिए तो उसके कंटेंट को आप रिन्यू कर सकें। तो ये एक पूरा साइकिल होता है जिससे हम ना अपने वेबसाइट को मैनेज कर सकते हैं। अब इस वेबसाइट की मेंटेनेंस में जो सबसे बड़ा पार्ट रोल प्ले करता है वो करता है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन क्या होता है? ये गूगल जो है रैंक करता है, वॉन्ट्स टू रैंक वेबसाइट दैट हैव मोस्ट रेलेवेंट एंड अप टू डेट इंफॉर्मेशन ऑन देयर सर्च इंजन रिजल्ट्स पेज। They may even de-index your website entirely if it hasn't been updated recently enough and if they suspect it has been infected by now. तो search engine optimization का दो फायदा है कि आप हमेशा अपने website को check करते रहिए, और दूसरा काम यह है कि search engine के result को update करते रहिए। तो रेगुलर अपडेट से क्या होगा कि रेगुलर अपडेट करंट कंटेंट्स न्यूज कीवर्ड्स की वजह से आपके वेबसाइट की जो वैल्यूबिलिटी है गूगल डोमेन पे वो बढ़ती जाएगी। इसी के लिए हमको हर वेबसाइट के रिस्पेक्ट में एक हर वेबसाइट के रिस्पेक्ट में एक स्ट्रेटजी बनानी होती है जिसको कहते हैं सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन स्ट्रेटजी। तो वही हमारा नेक्स्ट टॉपिक भी होता है एक्चुअली कि जो सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन स्ट्रेटजी है एक्चुअली में है क्या। जैसे नाम से ही क्लियर है ना कि जो हमको बेसिकली वेबसाइट को मेंटेन करना है, ठीक है, मेंटेनेंस में सबसे बड़ा काम हमने आपको बातचीत करके समझाया है कि क्या क्या मेंटेनेंस होता है, कैसे कैसे चीजें मेंटेन होती हैं। अब जो चीजें मेंटेन हो जाती हैं तो वो जो चीजें मेंटेन हो गई उसको आगे कैसे मैनेज किया था, मेंटेनेंस के तो हो गए लेकिन वो विजिबल है कि नहीं यूजर को ये कैसे पता चले। यूजर की विजिबिलिटी के लिए हमको बहुत सारे काम करने पड़ते हैं, ठीक है, तो वो जो यूजर की विजिबिलिटी है वो ऐसा होता है कि कोई थर्ड पार्टी रैंकिंग करे तो रैंकिंग करने से हमारे इंडेक्सेस बढ़ जाते हैं, ठीक। ये जो थर्ड पार्टी रैंकिंग है ये गूगल करती है एज पर सर्च और हिट ऑफ वेबसाइट्स। तो जैसे जैसे आपकी वेबसाइट फेमस होगी
लोग उसके पास आएंगे, लोग उसके पास आएंगे तो लोग उसको हिट करेंगे। ये पूरा मैकेनिज्म है, ठीक है, और इसके पीछे एल्गोरिथम्स लगे रहते हैं कि कैसे हम आगे चीजों को मैनेज करें। नाउ अब मुद्दा आता है कि वेबसाइट की मेंटेनेंस का तो हम प्लान कर लिए, वीकली देख लिए, मंथली देख लिए, ईयरली देख लिए। अब ये मुद्दा आता है कि एक्चुअली में सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन है क्या? व्हाट इज रियली द सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन? इज सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन जो कहा जा रहा है हमारे कोर्स, ये जो सर बेसिक्स यहाँ पे इन्होंने कहा कि जी हमने यहाँ पे थोड़ा कि क्या है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, ये बात तो हमको यहाँ पे समझ में आई है कि जब हम मेंटेन करने जाते हैं वेबसाइट को तो उसका ये भी एक पार्ट है कि हम उसको अपग्रेड करें। अपग्रेड करने का ये भी पार्ट है कि उसकी विजिबिलिटी में नया नया कंटेंट डालें, नए नए न्यूज डालें, कुछ ना कुछ ब्लॉग्स लिखते रहें। अब ये जो है इसको कैसे अपग्रेड करें, तो वो ये पूरा मेंटेनेंस हो रहा है गूगल के थ्रू। सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन जो है गूगल मेंटेन, ठीक है, जो मेंटेनेंस वाला पार्ट है वो दिस इज बीइंग टेक केयर बाय द गूगल इटसेल्फ। नाउ वी नीड टू अंडरस्टैंड हाउ गूगल वर्क्स विद एसईओ, ठीक है, गूगल जो है कैसे काम कर रहा है एसईओ के लिए, चलिए देखा जाए। चलिए हम गूगल से ही पूछते हैं कि भाई आप क्या करते हो। थोड़ा इस इंफोग्राफिक्स को देखते हैं, ग्राफिक्स से चीजें ज्यादा समझ में आती है आखिर में एसईओ होता क्या है। पढ़ने से अच्छा है कि पहले एसईओ देखते हैं। Thank you.
ये कुछ 2013 का है कि कैसे सर्च इंजन मैट्रिक्स रैंक करती है चीजों को, ठीक है। रैंक करने का जो पहला पैरामीटर है कि वो किस हिसाब का ब्रांड अपने आप को क्रिएट कर रहा है, ठीक, वेबसाइट। दूसरा पैरामीटर आता है कि भाई उसकी सोशल प्रेजेंस कितनी है। तीसरा प्रेजेंट आता है कि भाई बैकलिंक्स, इन द सेंस कि इससे और ज्यादा क्या प्रोस्पेक्ट्स डिराइव कर पा रहा है यूजर। टेक्निकलिटी वो कितना स्ट्रांग है। टेक्निकली स्ट्रांग का मतलब ये है कि वो मालवेयर, एसईओस, इस सब में कितना इफेक्टिव रोल प्ले कर रहा है, ठीक है। पर उसमें ये आता है कि जब इसी कंटेंट उसको कैसे मैनेज किया जा रहा है, ठीक है। तो अपना अपने को समझना है कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन है क्या। तो उसके लिए पहले छोटे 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 चीजों को देखिए। सबसे पहले यहाँ पे जो फैक्टर बताया जा रहा है कि यूआरएल फैक्टर, जैसे सर्च इंजन यूआरएल आप ऐसा बनाइए कि जो सर्च इंजन फ्रेंडली हो। सबसे sachi.com सिंपल से यूआरएल हम देखें, सत्यनारायण चतुर्वेदी, आधे लोग तो याद ही ना कर पाए सत्यनारायण चतुर्वेदी, ठीक है। फिर आता है जी ऑन पेज फैक्टर्स, कि कंटेंट्स की रेलेवेंस क्या है, क्या टैग्स होते हैं, क्या कीवर्ड की डेंसिटी है, ठीक है, कंटेंट की क्या रेलेवेंस है, क्या किस हिसाब से कंटेंट चल रहा है। फिर ऑफ पेज फैक्टर्स की इनबाउंड लिंक्स कैसे कर रहे हैं, ऑनलाइन प्रेस रिलीज कैसे कर रहे हैं, अरे ब्लॉग्स बना रखे हैं नहीं बना रखे हैं, फीड्स कैसे आ रहे हैं उस ब्लॉग्स पे। तो सोशल फैक्टर्स में कि भाई सोशल मीडिया पर लाइक्स कितनी आ रही है, कितनी रिव्यूज मिल रहे हैं, इन सब चीज़ों से भी SEO फैक्टर्स हैं जो आपको अपग्रेड करती हैं चीज़ों को, ठीक है। अब SEO होता कैसे है? SEO होता है एक गूगल का एल्गोरिथम है, गूगल पेज रैंक एल्गोरिथम, उसके थ्रू होता है, ठीक है। पेज रैंक एल्गोरिथम अपने को समझना होगा कि कैसे करेंगे, ठीक है। तो बहुत सारे SEO के तरीके हैं, जैसे यहाँ पे क्या होता है कि किस लैंग्वेज में वेबसाइट बनी है, उसका डोमेन का एक्सटेंशन क्या है, यूके है, फ्रांस है, चाइना है, कंटेंट की नेटिव लैंग्वेज क्या है, वो किस कंट्री में बनी है, उसके अंदर इनबाउंड लिंक्स कौन कौन से दिए गए हैं, ठीक है। उस वेबसाइट को लेके पर्टिकुलर फिर लिखा जाता है कि भाई SEO की चेकलिस्ट कौन कौन सी है, क्या वो चेकलिस्ट पूरी हो रही है कि नहीं हो रही है। तो आपकी वेबसाइट की रैंकिंग को कौन कौन बढ़ाता है? सबसे पहले बढ़ाता है जी यूआरएल फैक्टर, यूआरएल ऐसा हो कि जो सबको समझ में आए। दूसरा है ऑन पेज फैक्टर, किस डेंसिटी से अपनी वेबसाइट को आप शो कर रहे हैं। तीसरा आता है ऑफ पेज फैक्टर्स, लाइक डायरेक्टरीज कैसे मैनेज कर रहे हैं, प्रेस रिलीज हो रही है कि नहीं हो रही है, सोशल साइट्स पे कैसे जा रहे हैं आप, आर्टिकल्स कैसे शो कर रहे हैं, इन सब चीज़ें। अब देखिए यहाँ पे समझिए थोड़ा। The strongest search marketing campaigns pursue ranking for a combination of high traffic pages that are likely to bring many visitors to the site. That is well highly specific 3 or 4 word pages. समझिए। यहाँ पे high cost competition में अब देखिए पहला है word phase, दूसरा word है mensus, ठीक है।
तीसरा है रेड नाइक मेंस रनिंग शूज। तो इस वजह से ये जो ट्रैक है ये बता रहा है कि अगर कोई सर्च करता है सिर्फ शूज तो मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है कि वो नहीं ले, वो यूजर जो है अभी बस ऐसे इंटरेस्टेड नहीं है ऐसे बाय करने में, ऐसे मजे ले रहा है। दूसरा आता है जी मेंस शूज का मतलब क्या है कि वो यूजर अभी सीख रहा है, ठीक है, अभी यूजर सीख रहा है कि चीजें कैसे चल रही है। तीसरा आता है कि जब आप यूजर ने डिस्क्रिप्टिव तरीके से सर्च कर रहा है कि रेड नाइक की, देखो रेड कलर कलर भी दे दिया यूजर ने, नाइकी कंपनी का नाम दे दिया, स्पेसिफिकली मेन के लिए ढूंढ रहा है और उसको क्या चाहिए रनिंग शूज। अब ये इतना डिस्क्रिप्टिव देख रहा है ना, तो इसका मतलब ये है कि यूजर जो है बहुत प्लान्ड है और पक्का खरीदने के चक्कर में। तो ये अगर ये चीज कोई वेबसाइट ये डिमांड को कोई वेबसाइट मैनेज करती है या कहिए कि उसको अडाप्ट करती है तो वो आसानी से उन चीज वो आसानी से हम क्या कहते हैं इंगेज हो जाते हैं कि हाँ ये यूजर हम